मैंने कुछ टाइम पहले ये रियल एस्टेट एक वीडियो बनाया था जिसका ट्यूटोरियल मैंने वाईटी पे डाला था। तो इसमें जो मैंने साउंड इफेक्ट यूज़ किया था वो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने उसको मतलब पूछा मेरे से कि भाई आपका साउंड इफेक्ट पैक आप शेयर कर दीजिए प्लीज़। तो पहले आप ये वीडियो आप लोग देख लीजिए एक बार। Some of my best deals never hit Zillow, never had a sign in the yard, and never had an open house. I was working with a seller who wasn't quite ready to list, and I knew an ठीक है, तो ये कुछ इस टाइप का वीडियो था जो मैंने कुछ टाइम पहले बनाया था। तो इसका जो साउंड इफेक्ट है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ आज, क्योंकि अभी ज़्यादा वीडियो का रीच नहीं था। तो एक दो लोगों ने कमेंट किया था, तो मुझे लगा और भी लोग होंगे जिनको ये साउंड इफेक्ट चाहिए होगा। तो ये है उसका साउंड इफेक्ट बेसिकली जो मैंने यूज़ किया है, ये मैं आप लोगों को शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। मैं एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ। ये इस टाइप से कुछ इसके साउंड इफ़ेक्ट्स हैं जो आप अपनी जो रियल एस्टेट या फिर और भी कोई वीडियो आप अगर बना रहे हो तो उसमें यूज कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा अच्छे साउंड इफ़ेक्ट्स हैं तो आपकी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील ला के देंगे ऐसे इफेक्ट्स को लेके। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और आपको अगर किसी नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। और मिलते हैं किसी और न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।